हेलो बच्चों, आज हम इन कॉलम में अल्फ़ाबेट सीखेंगे A to Z। इससे पहले कलर जान लेते हैं। ब्लैक कलर, येलो कलर, लाइट पिंक कलर, ऑरेंज कलर, लाइट ब्लू कलर, पिंक कलर, सिल्वर कलर, ब्लू कलर, ग्रीन कलर, पर्पल कलर, लाइट ग्रीन कलर, ब्राउन कलर, रेड कलर, स्काई ब्लू कलर। से पहले येलो कलर ए फॉर एप्पल, ए के बाद है बी फॉर बॉल, बी के बाद है सी फॉर कैट, फिर है डी फॉर डॉग, फिर है ई फॉर एलिफेंट, फिर है एफ फॉर फिश। येलो कलर। ऑरेंज कलर जी फॉर ग्रेप्स, फिर है एच फॉर हैन, फिर है आई फॉर आइसक्रीम, फिर है जे फॉर जग, फिर है के फॉर काइट, फिर है एल फॉर लॉयन। ऑरेंज कलर। फिर है लाइट ग्रीन कलर, एल के बाद एम फॉर मैंगो, फिर है एन फॉर नेस्ट, एन के बाद ओ फॉर ऑरेंज, फिर है पी फॉर पैरोट, फिर है क्यू फॉर क्वीन, फिर है आर फॉर रोज, लाइट ग्रीन कलर। फिर है स्काई ब्लू कलर, एस फॉर स्वान, फिर है टी फॉर टेलीफोन, फिर है यू फॉर अम्ब्रेला, फिर है वी फॉर वैन, फिर है डब्लू फॉर वॉच, फिर है एक्स फॉर एक्सेलोफोन, स्काई ब्लू कलर। फिर हमारा सिल्वर कलर, वाई फॉर याक, फिर है जेड फॉर जेबरा, सिल्वर कलर। ABCD अल्फ़ाबेट कंप्लीट A to Z।